अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज हम आपको बताएंगे कि मशीन को कैसे रिपेयर किया जाता है। ये दाढ़ी वाला मशीन है। सबसे पहले आप इसको इधर से खोलेंगे, तब आपको कुछ ऐसा नज़र आएगा। इसको ना यहाँ से बल्कि ये पर्दे हो गए इसके 3, 1 2 3 4। ये देखें 1 2 3 4। सबसे पहले आप ये इसको इधर रखेंगे, गिर गया इस तरह कि ये इसी तरह नज़र आए। और इसको ना इसको डालेंगे ऐसे, इस तरह डालने के बाद ये जो नज़र आ रहा है लोहा ना, इसको इसके नीचे फंसाएंगे जिस तरह से। ये देखिए ये बन चुका है ऐसे। यहाँ पे ये फंसा लें इसको यहाँ से। यहाँ पे देख सकते हैं आप, थोड़ा जूम करके दिखाता हूँ आपको। और फिर ये दोनों ऐसे, फिर इसको इधर आके फिट करें कुछ इस तरह से। ये इधर लग गया। ये देखें फ्रेंड, आप इसको ऐसे करेंगे ये गिरे भी नहीं, तब आपको पता लग जाएगा कि ये फिट है। तो इसको आप इसमें डालेंगे, ये देखें कुछ इस तरह से। ये देखें। थैंक यू फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छी लगी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू, अल्लाह हाफ़िज़।